गर्दन चटकाने पर अच्छा क्यों लगता है, जबकि ये खतरनाक हो सकता है। ज्यादातर लोग इसे बस एक मामूली सा आराम मानते हैं और वो चटकने की आवाज उन्हें बहुत अच्छी लगती है, लेकिन असल में इसके पीछे जो हो रहा है वो जितना दिखता है उससे कहीं ज्यादा जोखिम भरा हो सकता है। तो आपकी गर्दन के अंदर में क्या होता है मैं बताता हूँ, लेकिन पहले आपने कभी उंगली चटकाई है तो लाइक करें और सब्सक्राइब करो, वरना केकड़ा काट लेगा। वो पॉप की आवाज दरअसल जोड़ों के तरल में मौजूद गैस के बुलबुले फूटने से आती है, लेकिन अगर आप जोर से या गलत तरीके से गर्दन मरोड़ते हैं तो इससे किसी ब्लड वेसल को चोट लग सकती है। दुर्लभ मामलों में इससे खून का थक्का बन सकता है, जो आगे चलकर स्ट्रोक का कारण भी बन